my god, they're eating chips! अभी हम लोग एक जगह पे जा रहे हैं, तो आज है हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, तो सबको हम दोनों की तरफ से कपलेट की तरफ से वेरी हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। और चलिए चलते हैं एक जगह घूम आते हैं। इनसे भी इंट्रोड्यूस करवा देना। हाँ, सबसे करवा देंगे इंट्रोड्यूस। टिंकू से Kadamtala Road. So I guess we'll be reaching within 2 hours, or maybe more than that, because it's raining like cats and dogs. We are very unfortunate about it. Like, I don't know how much I'll be shooting there, because still, yeah, I have GoPro, so I think I can. Chandkhera will be the point where we get into the main highway. That's about 18 kilometers from here. So we have entered Assam. And on behalf of Assam people, because I am originally from Assam, welcome to Assam. Thank you. It's like the message that comes in what you are. I think it, you should receive the message soon. Yeah, I think so. चलो फिर चलो, अभी आसाम में आ गए। अभी हम लोग तो आसाम में हैं और पहुंचने वाले हैं, मे बी वी आर हाफ वे टुवर्ड्स आवर डेस्टिनेशन। सो या वेटिंग ईगरली। इतना ज़्यादा बारिश नहीं है यहाँ पे, फिर भी इट्स रेनिंग। Thank you.
5.95 हर जगह पे इट्स 0.95 एज इफ 0.05 पता नहीं कहाँ चला गया. तो आई वुड आस्क मिस्टर असम गाई हियर व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस 0.05. Maybe they think this is related to good decimals. They are like good decimals. Somebody who is done it likes decimals. No other explanation. Ask them. This is the car's condition. I mean, roads were so bad. It was scary. At one point of time, it was very scary. It was stuck in the mud. अभी हम लोग पहुँच गए हैं पर वहाँ तक जाने के लिए गाड़ी नहीं जाती है. तो हम अभी एक क्या नाम है इसका, पखुआ ग्राम स्टेशन है, वहाँ पे हैं हम लोग अभी. तो वहाँ से हमको पैदल जाना होगा और रोड्स की हालत. तो वी आर गोइंग टू टेक दैट लाइन, लाइक मतलब जो ट्रेन लाइन है उस को लेके हम चलेंगे. फिर पहुंच के आप लोगों से बात करते हैं. आई डोंट थिंक आई कैन वॉक एंड टॉक इन दिस रोड. तो अभी क्या है, ये जो जगह है इसका नाम है शोन भील. तो बेसिकली दिस इज़ इन द करीमगंज डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम. दिस इज़ इन द साउदर्न मोस्ट पार्ट ऑफ असम एंड दिस इज़ एक्चुअली नोन एज द लार्जेस्ट वेट लैंड इन असम. तो ये कोई छोटा सा गांव टाइप जगह है. हम लोग कभी त्रिपुरा से आसाम में आ गए हैं एक दिन में. ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे लाइक छोटे छोटे शॉप्स हैं एंड यहाँ पे है ट्रेन लाइन और वहाँ पे उस साइड पे है छोटा सा एक बाज़ार. तो वी आर नाउ अप्रोचिंग टूवर्ड्स द शोन भील एरिया. I don't know like how much like is it worth going there, but yeah, let's see. Photos तो काफ़ी अच्छे देखे हैं हमने. देखते हैं what's in store for us. फिशिंग पर्पस. तो ये रहा पूरा व्यू. ये देखो इंसान तो बिजी है गोप्रो लेके. एंड आपको दिख रहा है ना बीच बीच में कुछ पेड़ दिख रहे हैं. इवन आई वॉन्ट टू नो वॉट इज इट कॉल्ड. लेट मी टॉक टू द लोकल्स एंड लेट यू गाइज नो एज वेल. स्टे ट्यून्ड. ओ माने एगुलो शीतर समय জল থাকে না, এগুলো নর্মাল থাকে. আর এরকম মনসুনে মানে বৃষ্টির দিনে এগুলো জলের মধ্যে থাকে. মানে কি কোন কি গাছের নাম টাম কিছু আছে? একসব হিজল গাছ. হিজল গাছ, আচ্ছা. আর এই নৌকাগুলো কই যায়? হিল মানে হচ্ছে লোকাল ল্যাঙ্গুয়েজ, ইট ইজ এ ওয়েটল্যান্ড, নট কোয়াইট লেক. আচ্ছা, ওয়েটল্যান্ড. 12 মাস জল থাকে. আরেকটা ক্লাসিফিকেশন আছে লোকাল ইয়েতে ডায়ালেক্টে, রেডিতে বলে হাওর. এটা 6 মান্থস রেইনি সিজনে জল থাকে, ড্রাই সিজনে ইয়ে. ড্রাই সিজনে এই জায়গাটা তো জল কমে যায়, বহুত কম রহতা হ্যায়, ইতনা পানি নেই রহতা হ্যায়. আর যো পেড় হ্যায় ইট ইজ অ্যাডাপ্টেড টু সেমি ওয়াটার সেমি ড্রাই এনভায়রনমেন্ট. হিজল ট্রি ইট ইজ এরিয়া. हमारा टूर आज के लिए ख़त्म हो गया.
And yeah, now we are getting back because it's already late and since it's cloudy, so we thought let's get back now. So sunset, I was expecting I'll get to see the sunset, but nahi ho paya because it's already so cloudy. We are not able to. There is no sun the whole day, so how can we see the sunset? So that's the issue. Now let's get back and I will see you guys once I reach DMR. So guys, aage hai hum log wapas aur abhi baj rahe hai 9:40. Iska matlab hum log nikle the ghar se 2:30 baje और अभी 9:40 पे हम लोग घर वापस आए हैं. हाँ, वैसे हम लोग 8:30 पहुँच गए थे धर्मनगर, बट देन वी वेयर हैविंग डिनर एज यू गाइस सो. तो क्या हुआ, मैं आज ना बहुत अच्छे से ब्लॉगिंग नहीं कर पाई, मतलब मैं खुद ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं रही इस चीज़ को लेके, क्योंकि जो रोड था पूरा वो इतना ज़्यादा, मतलब बहुत ही रफ टेरेन था उसका. तो इसलिए क्या हुआ कि मैं कैमरे को संभाल लूँ कि मैं बात करूँ आप लोगों से, तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी, तो इसलिए मैं ज़्यादा बात नहीं कर पाई, ना ही मैं जगह का नाम बता पाई हम लोग कौन से मतलब जगह को क्रॉस करते हुए वहाँ पहुँचे हैं. तो कुछ कुछ नाम बस मुझे अभी याद है, क्योंकि वो आसाम में आ जाता है ना, तो कुछ सोना छुरी, कुछ क्या हाथी छुरी, कुछ ऐसा कुछ मुझे नहीं पता अच्छे से. तो और ईरानी गुल तो मैंने आप लोगों को बताया, जिससे मुझे इस सब गुल का याद आ रहा था. तो आज के लिए तो मुझे लगता है आप लोगों को अच्छा ही लगा होगा. हाँ, और एक चीज़ क्या हुआ कि क्योंकि हम लोगों को रास्ता इतना, मतलब वो बहुत अच्छे से नहीं पता था, तो हम लोग जिस रोड से वहाँ तक पहुँचे थे वो क्या हो गया कि वो, मतलब वो ऑपोजिट साइड था जहाँ से टूरिस्ट एक्चुअली वहाँ जाते हैं, वो ऑपोजिट साइड में था जहाँ से हम लोग गए थे. तो इस वजह से हम लोगों को, मतलब वो टूरिस्ट वाला व्यू पॉइंट नहीं मिला, पर जो भी देखने को मिला बहुत सही था, बहुत सुंदर था. और वहाँ पर बोटिंग सर्विस भी रहता है, जो इस पार से एक काली माँ का मंदिर है उस पार में, वहाँ ले जाते हैं, जो मतलब जो ओरिजिनल टूरिस्ट स्पॉट है वहाँ ले जाते हैं. तो हम लोग नहीं कर पाए वो बोट राइड, क्योंकि हम लोगों का ऐसे ही लेट हो गया था, तो इसलिए बोट राइड को कैंसिल करना पड़ा. और वहाँ जितने सारे लोग रहते हैं वो भी, मतलब तब ऑलमोस्ट दे वर गेटिंग बैक होम, तो इसलिए पॉसिबल नहीं हुआ वो चीज़. बस यही था. हाँ, मे बी हम लोग कभी फिर जाएंगे जब रास्ता वगैरह सही हो जाएगा, किसी से पता चलेगा रास्ता सही हो गया तो हम लोग ज़रूर जाएंगे, बोटिंग एंजॉय करके आएंगे. आज तक के लिए इतना ही था. देखिए शोसोन बिल क्या है, मैंने बहुत सुना था इस चीज़ के बारे में. तो आप लोगों में से किसी ने अगर सोन बिल को, मतलब पहले एंजॉय किया, गए हो पहले, तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोग का एक्सपीरियंस कैसा रहा और आप लोग को ये ब्लॉग कैसा लगा, तो वो तो ज़रूर बताएंगे आप लोग. मेरे को ज़्यादा तो बोलना नहीं पड़ेगा आप लोगों को. यही था आज का इंडिपेंडेंस डे ऑफ 2019, दैट इज़ द 73rd इंडिपेंडेंस डे, हमने ऐसे ही सेलिब्रेट किया. तो अगर अच्छा लगा होगा ब्लॉग को तो लाइक कमेंट शेयर तो